ये बेड आपकी जान बचा सकता है। दरअसल ये है एंटी अर्थक्वेक बेड। देखिए, जब भी भूकंप आता है तो कंपन बेड के एक्सेलरोमीटर सेंसर द्वारा पकड़ लिया जाएगा और सोया हुआ व्यक्ति तुरंत इस बेड के अंदर घुस जाएगा। इस बेड के अंदर वो सारी चीजें मौजूद है जो आपको जीवित रखने के लिए काफी है, जैसे कि खाना पानी, मेडिकल सप्लाईज और फायर फाइटिंग भी रखने की जगह है। और मलबे से निकाले जाने तक वो व्यक्ति आराम से ही इस बेड के अंदर कैद रहकर वो आराम से टीवी देख सकता है। साइंस और नॉलेज से जुड़ी जानकारी के लिए हमें फॉलो जरूर करें।